तू कभी पीछे मैं फन फन देखेगा चलो अब तो तू with my gun gun एक ही तो बच के निकलेगा ये तो डन डन लॉक तेरा बाप आया ले तेरा बाप आया तेरे पापों का हिसाब आया लाजवाब आया बेहिसाब आया लाइलाज आया तेरा शराब आया चलो क्या हाल भाई, मतलब बहुत दिनों से वीडियो नहीं आ रही, तो आई एम सॉरी, क्योंकि भाई मतलब मेरे फ़ोन में कुछ खराबी हो गई थी, पहले कुछ नेट की प्रॉब्लम, देन भाई मतलब कोई IC चल गई थी फ़ोन की, देन भाई मतलब उसको रिपेयर कराया। तो भाई मतलब रिपेयर करने के बाद सबसे पहले तो मैंने आपके लिए वीडियो शूट की, तो मेरे को लगा भाई मतलब कुछ फ़न वाली वीडियो नहीं चाहिए, तो मैंने फ़न वाली वीडियो की है, शॉटगन चैलेंज। एंड शॉटगन चैलेंज में आपको पता है भाई मतलब बहुत मेहनत लगती है, तो मेहनत का फल मीठा होना चाहिए। तो भाई मतलब मेरे को मीठा पसंद नहीं है, तो मेरे को पसंद है लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। और सब्सक्राइब कर रहे हो ना तो भाई मतलब ऑल वाला घंटा, जो घंटा है ना उसको दबा देना, ऑल पे करते करके। तो फिलहाल उतरे हुए भाई साहब मतलब इंटरेक्ट है यहाँ पर मेरे साथ एक बंदा उतरा है, नहीं 2-3 उतरे थे, 2 उतरे थे। एंड उनमें से एक तो भाई मतलब भगोड़ा था, भाग गया साला कुत्ता। फिर भाई मतलब जब तक मेरे को शॉटगन नहीं मिली, तो भाई मतलब इससे फाइट करनी थी मेरे को, बस मेरे पास और चारा ही नहीं था भाई मतलब गन क्या। तो मैंने इस गन से भाई मतलब इसको मार दिया। एंड अब आगे ऑटो गन यूज़ नहीं करूँगा, अब इस शॉटगन करूँगा। एंड यहाँ पर भाई मतलब वो बंदा जाता है तो इसको मैं डराने की ट्राई करता हूँ, बट यहाँ पे भाई मतलब एक बंदा दूर से मेरे को शॉटगन भेज रहा था, तो भाई मतलब मैं भी डर गया एंड घर के अंदर आके छुप गया। और ये चर की आवाज़ आपको बहुत परेशान कर रही होगी, बट वो पंखे की आवाज़ यार, इतनी गर्मी हो रखी है। एंड यहाँ पर भाई मतलब फ़िलहाल अपने को 2-2 शॉटगन मिल चुके हैं अपनी लाइफ में। तो एक और डायलॉग सुना होगा भाई मतलब कौन सी कीमत फिल्म में, भाई मतलब अपने पास तो एक भी नहीं थी, तो 3-3 आ गई। बट उसी तरह भाई मतलब मेरे पास तो एक भी नहीं थी, तो 2 आ गई। तो अब भाई मतलब यहाँ पर सामने घर में एक बंदा है, एंड एक बंदा ये जा रहा भाई मतलब इसको भी मैं बुलाने की ट्राई नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैंने इसको बुलाने की ट्राई की तो भाई मतलब सामने वाला सतर्क हो जाएगा एंड मेरे को भाई मतलब ईजिली मैं उसका शिकार बन जाऊँगा। एंड मेरे पास दोनों शॉटगन है, तो मैं इसको क्रॉस भी नहीं कर पाऊँगा। तो पहले भाई मतलब इस घर में आता हूँ एंड उस बंदे को मारने की ट्राई करते हैं। एंड मैं उसको वेट कर रहा था इधर से उधर करके। एंड आप भी ऑलमोस्ट ऐसा ही किया करो, तो बंदा भाई मतलब पैनिक हो जाता है एंड वेट कर देते हैं हम उसको, क्योंकि भाई मतलब अब देखो जैसे मैं यहाँ पे आया नीचे कूद गया, इसको लगा भाई मतलब मैं सच में नीचे चला गया हूँ। अब भाई मतलब इसकी मौत आई, बट मौत तो मेरी आ गई थी यार, एक मेरी भाई साहब मतलब हेल्थ देख रहे हो आप मेरी, बिल्कुल ही भाई मतलब 1 HP में लिटरली, अगर इसने एक और गोली चलाई ना मैं मर जाता। एंड यहाँ पर भाई मतलब मेरा लक एंड स्किल्स काम कर गई, अगर यहाँ पर मेरी लक एंड स्किल्स काम नहीं करती तो मैं मार जाता। एंड इस बंदे का भी दिमाग काम नहीं किया, ये पैनिक हो गया। एंड इसके पास मिनी थी, ये मेरे को इजीली भाई मतलब टारगेट कर सकता था एंड मार सकता था, अगर एक गोली भी पैर के भी लग जाती मिनी की तो भाई मतलब बढ़ जाता मैं। एंड ये भाई मतलब मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है, बट मैं भाई मेरे वीडियो में कुछ भी कट करना चाहता, हर एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ कि मैंने क्या क्या किया जब भाई मतलब बीच में हीलिंग की। एंड आगे भाई मतलब ये जो गाड़ी लेके गया ना ये बंदा, ये मेरे को बहुत परेशान करने वाला है इनफैक्ट। अब भाई मतलब शॉटगन से मैं इसको मारने की ट्राई करता हूँ, मरता ही है यार, क्योंकि इतनी लंबी नहीं जाती शॉटगन की गोलियाँ, और अगर जाती भी है तो भाई मतलब छर्रे से जाते हैं, वो इधर उधर हो जाते हैं। तो इसलिए भाई मतलब बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी मेरे को उसको मारने में, बट देन मैं उस पर रश करने की ट्राई करता हूँ एंड भाई मतलब क्या ही फंसता हूँ मैं वहाँ पर। और अब भाई मतलब भगवान की दुआ उस बंदे की बदकिस्मती के कारण भाई मतलब मैं बच गया। तो यहाँ पे भाई मतलब मैं अंदर चला जा रहा था, बट जैसे ही उस बंदे की गाड़ी खुदती हुई दिखी भाई मतलब मैं बिल्कुल एक मौके डर गया यार, कहीं मेरे को मारना देकर भाई यहाँ पे मारा जाता तो भाई मतलब दोबारा शॉटगन चैलेंज करना, और भाई मतलब 2 किल तो हो चुके थे मेरे, भाई मतलब बहुत मुश्किल होता। बट भाई मतलब ये बंदा बहुत ही अनाड़ी था माइसनिक, भाई मतलब ये यहाँ पे रुका ही नहीं, ये भाग गया यहाँ से। तो भाई मतलब मैंने इस जाने के बाद फाइटिंग भी की भाई मतलब बाद जब उससे फाइट लिए, और मेरे पास शॉटगन है, मैं तेरे को इजीली मार दूंगा, बट ये बंदा रुकने वालों में से कहाँ था। एंड ये तब भी काफ़ी दूर चला गया। एंड यहाँ पर ये फास्ट फॉरवर्ड है एंड ये भाई मतलब बहुत लंबी है, तो आराम से देखो, चैन से। मैं चुप हो जाता हूँ, बाय बाय।
एंड यहाँ पर भाई मतलब मैं बहुत ज़्यादा गलत फंस जाता हूँ। तो यहाँ पे भाई मतलब ये यहाँ पे 45 वाला भाई मतलब टैप टैप करके मेरे को इतना ज़्यादा डैमेज देता था कि भाई मतलब मैं सोच भी नहीं सकता था। एंड भाई मतलब मैं पहले बहुत ज़्यादा जल्दी बोल गया, तो भाई मतलब ये मेरे को बहुत ज़्यादा डैमेज दे देता है। देन भाई मतलब मैं यहाँ पे आता हूँ एंड यहाँ पर आके थोड़ी बहुत हील वील करता हूँ। और ये फास्ट फॉरवर्ड में थोड़ा तो आपको थोड़ा देखने में मजा आएगा भाई मतलब इतना फास्ट चल रहा है ना ये। ऐसे ही बताऊँ तो भाई मतलब मेरे पास शॉटगन लोखंडे हैक है, तो भाई मतलब ये बहुत रेयर हैक है, ये भाई मतलब किसी को हैक मिलता ही नहीं है। ये भाई मतलब मैंने स्पेशल डिज़ाइन किया पबजी मोबाइल लाइट के लिए। ये शॉटगन लोखंडे हैक अगर आपके पास है ना, तो आप अपना कैरेक्टर कितना भी तेज़ भगा सकते हो भाई मतलब। दूसरे हैक में तो पकड़ा भी जाए, मतलब इस हैक में कोई भी पकड़ा नहीं जाता। तो इस हैक को मैं आपको बता दूँ कैसे यूज़ करना होता है। तो इस हैक को यूज़ करने के लिए आपको पहले एक वीडियो बनानी पड़ेगी, ठीक है, और उसमें भाई मतलब सारी स्पीड ज़्यादा कर देना, अपने आप यूज़ हो जाएगा भाई मतलब। ये आप है ना 8x कर देना भाई मतलब, फ्लैश से भी ज़्यादा तेज़ भागेगा। तो भाई मतलब ये हैक वाला सब मजाक था, मैं कोई हैक यूज़ नहीं करता यार, मतलब जस्ट फॉर फन खेलता हूँ मैं तो। एंड आपके लिए एंटरटेनमेंट के लिए खेलता हूँ। तो मेरे को हैक करके क्या करना है यार। एंड इतने में भाई मतलब बातों बातों में भूल ही गया भाई मतलब यहाँ पर एक बंदा आ जाता है। एंड इस फोटो की गाड़ी को मैं लेके जाने ही वाला था कि इतने में एक बंदा यहाँ पे आ जाता है। एंड भाई मतलब उसको क्या ही मारूँ, एंड मैं भाई मतलब यहाँ पर क्या ही फंसा। तो यहाँ पर आपको देखने में बहुत मज़ा आएगा। अगर मैंने उस बंदे के पास एक कैम थी, तो और अगर मैंने उस बंदे को मार दिया तो भाई मतलब आपको सीधा सब्सक्राइब करना पड़ेगा यार, नो लाइक नो कुछ और। तो जैसे ही भाई मतलब मेरी 1 मिनट के लिए मैं हंग देता यार, अगर ये मेरे को मार देता तो। मजाक कर रहा हूँ। एंड यहाँ पर भाई मतलब मैं इसकी लूट वूट लेके यहाँ से चलता बनता बनूँगा। एंड पहले भाई मतलब मेरे को मैं यहाँ पे थोड़ी बहुत मुआयना कर लूँ, क्योंकि यहाँ पे अभी अभी हमारी दोनों की फाइट हुई है। तो मेरे को लग रहा था भाई मतलब यहाँ पे कोई हम पे नज़र रखे हुए है। तो भाई मतलब मैं ऐसे गया एंड जस्ट फॉर फन मैंने चेक किया। एंड इस बंदे के पास थी फ्लेयर। तो भाई मतलब जस्ट मेरे को अभी नहीं पता, जैसे भाई मतलब मेरे को ये खोला 4x फेंकने के लिए बैग खुला, तो तब मेरे को पता चलता भाई मतलब मेरे पास फ्लेयर है। तो फ्लेयर तो मतलब इसकी गोली भी होनी चाहिए। अगर मैं इस बंदे के पास देखता हूँ तो इस बंदे के पास थी भाई मतलब फ्लेयर की गोलियाँ, बट मैं फ्लेयर में से कोई गन ले भी नहीं सकता। तो इसलिए भाई मतलब मैंने एक दिमाग लगाया, भाई मतलब मैं फ्लेयर चला दूँगा एंड जो भी लूट आएगी वो भाई मतलब जब दूसरे बंदे आएंगे ना लूटने, तो उनको मार दूंगा। बट ये मेरा प्लान सक्सेसफुल होता है या नहीं होता तो वो आपको आगे देखने को मिलेगा। एंड ये भी मैंने फास्ट फॉरवर्ड किया है, एंड ये भी आप देख लेना। तो भाई मतलब यहाँ पे क्या ही मैं बोट के लिए भाई मतलब अपनी जान जोखिम में डाल देता हूँ। तो यहाँ पे आपको देखने में बहुत मज़ा आएगा। एंड जैसे इस बोट ने पीछे से फायरिंग की तो भाई मतलब मेरे को एक अचानक से भाई मतलब मेरे दिल में डर सा बैठ गया कि भाई मतलब ये रियल बंदा होगा फलाना दिन का। बट ये रियल बंदा नहीं था। एंड इसको मैं क्या ही मारता हूँ। तो भाई मतलब एंड मैं इसको भाई मतलब ट्रोल करके मारना चाहता, बट भाई मतलब ये सक्सेसफुल हो ही नहीं इसका। एंड देन भाई मतलब मैं इसको इजीली रुक के मारना जब ये इजीली रुक गया तो भाई मतलब तब मैंने मारा इसको। तो ये तो कोई बड़ी बात नहीं है भाई मतलब कोई बोट को कोई मार दे। एंड इतने भाई मतलब उधर से कुछ फायरिंग आता है। मेरे को मिनी मैप आपको दिखाई नहीं दिया होगा, बट मेरे को सुनाई दिया था। अगर आपको भी सुनाई दिया तो भाई मतलब लाइक कर देना वीडियो को। एंड अब भाई मतलब लिटरली 7 बंदे जिंदा है, मैंने 4 मार दिए अभी तक। और यहाँ पे भाई मतलब बहुत ज़्यादा मेरे साथ कन्फ्यूजन हो रखी थी, क्योंकि भाई मतलब एक तो शॉटगन चैलेंज कर रहा हूँ और ऊपर से मेरे को डर भी लग रहा है कि मर गया तो। एंड ऊपर से भाई मतलब ऊपर से भी ऊपर तो ये गाड़ी भाई मतलब कहीं पे टकराई ना, लिटरली मैं वहीं का वहीं फिनिश। एंड देन आता हूँ यहाँ पर। एंड यहाँ पर ये थोड़ा चेक वेक करता हूँ भाई मतलब, क्योंकि यहाँ पे एक गाड़ी खड़ी है, आप देख सकते हो। ये क्या है इसका नाम, बुगी खड़ी है। एंड तो यहाँ पे चेक करता हूँ भाई मतलब कोई बंदा है कि नहीं, बट कोई नहीं होता। तो ये फास्ट फॉरवर्ड में देखो,
भाई लोग मैं आता हूँ बुगी लेके यहाँ पर एंड यहाँ पर भाई मतलब मेरे को ये जीप सी खड़ी हुई दिखाई देती उस याद कौन सी है UZ है भाई मतलब। एंड देन भाई मतलब मेरे को लगता है वहाँ पे कोई बंदा है बट नहीं होता, तो मैंने वो बीच का पोर्शन कट कर दिया क्योंकि बहुत लंबी हो जाती वीडियो एंड एक मैच में इतनी लंबी वीडियो अच्छी नहीं लगती। तो मैं देना आता हूँ भाई मतलब यहाँ पर एंड जैसे मैं दोबारा यहाँ से जाने लगा तो भाई मतलब वो बंदे वाले तो मैंने काट दिया, तो एंड बट मेरा दिल संतुष्ट नहीं था, तो मैं दोबारा आता हूँ यहाँ पर एंड कोई भी नहीं होता एंड यहाँ पर तो मेरे को भाई मतलब मेरे साथ लगती है एंड मैं इसके पास से जाता हूँ एंड मेरे को लगा भाई मतलब इस वॉच टावर में होगा, वॉच टावर या क्लॉक टावर जो भी बोलते हैं इसको, वॉच टावर एंड इसमें होगा, तो भाई मतलब यहाँ पे भी नहीं था क्योंकि गाड़ी के आवाज़ सुन के वो बंदा आ जाता। तो यहाँ पे भी नहीं था और कहाँ पे भी नहीं था। तो अभी मेरे को स्क्रीन में उस घर पे ये तो डबल स्टोरी है, इसमें एक बंदा दिखा एंड यहाँ पर मेरे साथ स्कैम हो जाता है। तो भाई मतलब वो स्कैम देख के आपको भाई मतलब सब्सक्राइब करना पड़ेगा चैनल को एंड यहाँ पर पहला स्कैम तो यहीं पे हो जाता है मोली के साथ। तो भाई मतलब मैं एक शॉटगन फायर करता हूँ ताकि बंदा आए एंड दूसरी मोली फेंक दी भाई मतलब मैंने होल्ड बटन से छोड़ ही दी थी, बट भाई मतलब क्या है यार ये, मतलब मैं पैनिक हो गया एक तो, बट मोली तो छोड़ दी थी ना यार मैंने, फिर भी भाई मतलब मैं बार बार बच गया एंड यहाँ पे भाई मतलब मोली का असर भी ख़त्म हो चुका था एंड भाई मतलब ये बीच का पोर्शन है वो कट गया ऑटोमेटिक, पता नहीं कैसे यार। तो आपको ये तो वीडियो देखने में मज़ा आया होगा क्योंकि भाई मतलब मैं यहाँ पे बहुत दर्दनाक मौत होती है MI की फ़ोन की वजह से। तो बाय बाय टाटा एंड सी यू इन नेक्स्ट वीडियो गाइस।